अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद इकबाल और आपको खुशामदीद कहता हूं परफेक्ट क्योर उर्दू में। आज भी हम एक ज़बरदस्त सी रेमेडी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज जो रेमेडी हम बनाने वाले हैं ये है जी सीने में बलगम, खांसी और रेशा से मुतल्लिक़। और इन तमाम चीज़ों का इलाज हम करने वाले हैं नहायत ही आसान और एक ही चीज़ से जो हर घर में मौजूद होती है, उससे कहते हैं जी बादाम। ये आपके सामने बादाम आप देख सकते हैं। इसके ज़रिए आज की रेमेडी हम बनाने वाले हैं। हम इसे इस्तेमाल कैसे करेंगे और बनाएंगे कैसे, इसकी तरफ जाने से पहले मैं अपने दोस्तों से गुजारिश करूँगा मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आपने करना ये है, रात को सोने से पहले आपने 11 अदद बादाम ले लेने हैं और इसे एक तवे के ऊपर डालकर अच्छी तरह से आपने भून लेना है। ये जब भुन जाए, अच्छी तरह से लाल हो जाए, तो आपने इसको उतार लेना है और नीम गर्म ही आपने इसे चबा चबा कर अच्छी तरह से खा लेना है। तो इस के इस्तेमाल के बाद आपने कोई चीज़ भी, पानी और खाना नहीं खाना और सुबह उठ के आपने नाश्ता करना है। तो 2 या 3 दिन के इस्तेमाल से ही आपकी पुरानी खांसी, बलगम, रेशा और ये सब चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ ये सादा सी सिंपल सी रेमेडी आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेमेडी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।